हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल एसएससी प्लैनेट पे। तो गाइस, चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन के लिए टाइपिंग टेस्ट की डेट आ चुकी है। 15 मार्च 2020 को पहला टाइपिंग टेस्ट होगा। इसके बाद जो डेट है वो 21, 22 और 23 मार्च 2020 की है। और एडमिट कार्ड आप कहां से कर सकते हैं? आप जाइए अपनी ईमेल आईडी पे और एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर दीजिए और हमें भी कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपका टाइपिंग टेस्ट कब होने वाला है। गाइस, मैं टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड बहुत जबरदस्त कंटेंट आपको देता हूं मेरे चैनल पे। अगर आप टाइपिंग टेस्ट की वीडियोस हैं, हाउ टू इंप्रूव द टाइपिंग स्पीड भी देख सकते हैं, जो आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहेगी और आपके इन दिनों में आपको कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ा देगी। गाइस, अब मुद्दा ये है, ये टेस्ट टफ है या आसान है? तो गाइस, ये टेस्ट थोड़ा सा टफ है, पर इतना भी टफ है जिससे आप पास नहीं कर सकते। पिछले साल क्या जो बच्चे नौकरी पे आए थे, क्या वो इंसान नहीं थे? वो भी तो इंसान थे, तो वो पास कर सकते हैं, तो आप भी पास कर सकते हो। जस्ट एक आपको मैथोलॉजी में चलना होगा। एक अच्छी बात इससे क्या रही है, टाइपिंग टेस्ट जल्दी आने की वजह से, देखो जो बच्चों का टाइपिंग लेवल अभी बहुत अच्छा है, तो उन्हें जस्ट कॉन्फिडेंस बिल्डअप करना है और इस टाइपिंग टेस्ट के लिए जाना है, उनका डैम श्योर ये टेस्ट पास होगा। और गाइस, मैं आपको एक बात बता रहा हूं, मैं चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन की ऊपर टाइपिंग टेस्ट के ऊपर एक वीडियो लेकर आने वाला हूं, जिस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आज शाम को कि इस फॉर्मूले को आप कैसे बीट कर सकते हो, किस छोटी सी बात को आप ध्यान में रखकर आप अपने इस टाइपिंग टेस्ट में अच्छा परफॉर्म करके आ सकते हो। तो गाइस, मैं बार बार एक बात को कहने वाला हूं, जो स्टेज पहली स्टेज होती है वो टफ स्टेज होती है। टाइपिंग एक क्वालिफाइंग स्टेज होती है और टाइपिंग को एक क्वालिफाइंग स्टेज को पास करने के लिए आपको कॉन्फिडेंस लेवल का होना बहुत अच्छा है। तो मैं सभी के लिए, बच्चों के लिए ऑल द बेस्ट बोलता हूं जो टाइपिंग टेस्ट के लिए जाने वाले हैं। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए गाइस, अगर चैनल पे नए हैं। तो एक बात मैं आपको बोलूंगा, शाम को हम वीडियो डाल रहे हैं चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर, वो आपको मस्त से मस्त देखनी है। और जल्दी से अपने ईमेल आईडी पे जाइए और अपने एडमिट कार्ड को देख लीजिए और मुझे भी बताइए कमेंट बॉक्स में। अगर कोई इशू आ रहा है आपको तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। किसी भी तरह का क्वेश्चन आप चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड या अदर कोई भी एग्जाम से रिलेटेड आप पूछना चाहते हैं तो वो पूछ सकते हैं। होप यू एंजॉय द वीडियो। जय हिंद एंड ऑल द बेस्ट गाइस।